नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ एक ऐसी रेमेडी के बारे में कि यदि आपके घर में किसी को भी सर्दी, खांसी, जुकाम ये सब चीज़ें हैं तो यकीन मानिए इस रेमेडी को देते ही आपके बच्चे की खांसी या बड़े बुजुर्ग किसी की भी खांसी हो उसमें जो है रातों रात बहुत जल्दी आराम मिलेगा। उसके गले में अगर खिसखिस वगैरह भी है या गला दर्द हो रहा है तो भी उसमें बहुत आराम मिलेगा। तो चलिए जान लेते हैं कि आपको इस रेमेडी के लिए कैसे कैसे क्या क्या करना होगा। तो आपको लेना होगा ये ऐसा अदरक। आपको अदरक के साथ में क्या करना है, इसको जो है कद्दूकस कर लेना है और उसका निकालना है जूस। आपको तकरीबन आधा चम्मच या 1 चम्मच जूस निकालना है। उसके बाद क्या करना है मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए मैंने जो है यहाँ पे ये देखिए इतना ही अदरक का ये कद्दूकस करके छन्नी से छान छान करके जो है मैंने यहाँ पे इस तरीके से इसका जो है ये जूस निकाल लिया है अदरक का। तो ये अदरक का जूस है। अब आपको इसके साथ में करना क्या है मैं आपको बता देती हूँ। आपको जो है 1 स्पून लेनी है। वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा एंड तक, और कैसे कैसे देना है, क्या क्या करना है उस बात पे बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। क्योंकि अगर आप गलत तरीके से करेंगे तो शायद आपको फ़र्क ना पड़े। तो आपको इस तरीके से ये जूस मैंने लिया है। इसी के साथ में अब आपको एक बाउल में क्या करना है, ये देखिए ये अदरक का जूस है। आपको एक बाउल में लेनी है थोड़ी सी शहद। कितनी? इतनी। ज़्यादा नहीं लेनी है कि आपको बिल्कुल शहद के पूरा टेस्ट लेना है, ऐसा नहीं है। अदरक का भी टेस्ट आना चाहिए, इस बात का भी ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो आपको इस तरीके से लेनी है शहद, ठीक है ना। अब इस शहद में हमें क्या करना है, देखिए हमने ज़्यादा शहद नहीं ली है। इसमें हमें क्या करना है, ये जो जूस है हमारा पूरा इस तरीके से हमको इसमें मिला देना है, ठीक है। इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, ध्यान से देखिएगा पूरी वीडियो, और इसको लेना कैसे उस बात पे भी ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और छोटे बच्चों को कैसे देना है उस पर भी ध्यान दीजिएगा, मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। तो ये देखिए ये जो है इस तरीके से बन जाएगा। अब आपको ये देना कैसे है मैं आपको बता देती हूँ। अगर आपका बच्चा 3 महीने से छोटा है तो आपको जो है सिर्फ इतना देना है 2 टाइम। आप जो बच्चों को ये 2 टाइम दीजिएगा। आप किसी भी टाइम मतलब मॉर्निंग में और इवनिंग में दे सकते हैं। तो बच्चों को रातों रात अगर उसको खांसी आ रही है तो उसको बहुत आराम मिलेगा। अगर आपका बच्चा जो है 6 महीने से बड़ा है तो आप जो है इसको थोड़ा सा और ले लीजिए इस तरीके से। इतना ये जो है आपको बच्चे को सुबह शाम देना है, ठीक है। 1 साल तक के बच्चों को आप इतना सुबह शाम देंगे, 1 दिन में बच्चे की खांसी में बहुत जल्दी आराम मिलेगा। उसका गला जो दर्द हो रहा होगा ना उसमें भी बहुत आराम मिलेगा। लेकिन आपको बच्चे को पानी वगैरह ना दीजिएगा ज़्यादा। इवन जो है थोड़ा 1 से 2 मिनट रुक जाइएगा, तभी बच्चे को पानी दीजिएगा। एकदम अपना पानी या कोई ब्रेस्ट फीडिंग वगैरह भी मत दीजिएगा, ठीक है। तभी इसका फ़र्क पड़ेगा, इस बात का ध्यान दीजिएगा। अब अगर आपका बच्चा जैसे 1 साल से बड़ा है या 2 साल का, 3 साल का है, तब आपको जो है इस तरीके से आधी चम्मच जो होती है देनी है, सुबह शाम देनी है। उसी तरीके से कोई पानी वगैरह नहीं देना है, ठीक है, जिससे कि आपके बच्चे को आराम मिलेगा और 1 रात में खांसी में आराम मिलेगा। और अगर आपके घर में कोई बड़ा है या आप हैं या आपको पूरी खांसी मतलब खांसी वगैरह है तो आपको पूरी चम्मच भर करके इस तरीके से, इसमें ये वाला भी इस तरीके से डाल करके पूरी चम्मच भर करके पीना है सुबह शाम 2 बार। तो आपकी खांसी में, गले में, कफ में, सब में बहुत आराम मिलेगा। और जो छोटा बच्चा है जिसको कफ है बहुत ज़्यादा और वो खांसी ले रहा है बहुत ज़्यादा, उसकी कफ वाली खांसी में भी बेबी को बहुत जल्दी आराम मिलेगा। 1 बार देने पर भी मतलब मॉर्निंग और इवनिंग में देने पर ही आपके बच्चे को रात भर में इस पर बहुत असर दिखाई देगा। यकीन ना हो तो आप खुद आजमा के देख लीजिएगा, उसके बाद मुझे कमेंट करके बताइएगा कि हाँ आपके बेबी को फ़र्क हुआ कि नहीं हुआ। तो आई होप आप समझ गए होंगे कि आपको कैसे कैसे क्या क्या देना है। अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी यूज़फुल हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और जरूर कीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा सभी के साथ में, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।